हेलो व्यूअर्स, तकरीबन आप में से हर एक बंदे का सवाल है कि भाई हमारा जो विड्रॉ है वो हमें रिसीव नहीं हो रहा। यहाँ पर मैं आपको चेक करवा देता हूँ। तकरीबन आप में से हर एक बंदे का यहाँ पर जो विड्रॉ है वो प्रोसेसिंग के ऊपर लगा हुआ है, लेकिन मेरा आप यहाँ पर चेक करें तो 3 विड्रॉ मुझे इकट्ठे रिसीव हुए हैं। ये कैसे, चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले जो आप ये वीडियो देख रहे हैं, यहाँ पर नीचे आपको फॉलो बटन देखने को मिलेगा। इसके ऊपर क्लिक करके आपने हमें फॉलो कर लेना है। उसके बाद आपने अपनी प्रोफाइल ओपन कर लेनी है। यहाँ पर सेटिंग के आइकॉन के ऊपर चले जाना है और यहाँ पर आपने हेल्प सेंटर के ऊपर चले जाना है। जैसे आप अपने हेल्प सेंटर के ऊपर क्लिक करेंगे, विड्रॉल के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। वाई माई विड्रॉल नॉट रिसीव, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अनरिसोल्ड के ऊपर क्लिक करने के बाद फीडबैक